तेबे अगस्ट मास 24 तारिख शनिवार अर्थात आजिठू राज्य में बढ़ वर्षार परिमाण। यह उत्तर ओडिशा रे प्रबल वर्षा सह बिजुली घड़घड़ी आगामी 2 दिन पर येलो वार्निंग और ऑरेंज वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग। तेबे आज राज्यर 13 जिले में प्रबल वर्षा बिजुली घड़घड़ी हेबाकु थिबारु येलो वार्निंग जारी करा जायथिबा बेले 4टी जिले में अति प्रबल वर्षा संभावना को नहीं ऑरेंज वार्निंग जारी करछि पाणीपाग विभाग। तेज पाणीपागर कौन रही सूचना आसतु नजर पकाइबा राज्यर केउं 13 जिले में प्रबल वर्षा बिजुली घड़घड़ी संभावना को नहीं येलो वार्निंग जारी करथिबा बेले 4 जिले में अति प्रबल वर्षा बिजुली घड़घड़ी हेबाकु थिबारु ऑरेंज वार्निंग जारी करछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। तेज संपूर्ण खबरटी जानापी भिडियो शेष पर्यंत निश्चित भाव देखूँ। आउ जदि ता पूर्व आम ओजीएन ओडिया चैनल टी एपर्यंत सब्सक्राइब करनथिले एबे सब्सक्राइब कर दियंतु आउ पाखर बेल आइकन टी दबाई दियंतु आगक पाणीपाग संबंधी अपडेट खबर सर्वप्रथमे जानापी। तेबे उत्तर बंगोपसागर और संलग्न अंचल में घूर्णिबल सृष्टि होइछि। एहा प्रभाव में ओडिशा उपकूल में 24 और 25 तारिख जाए 35 रु 45 किमी बेगरे पवन बहिब। यह उत्तर बांग्लादेश संलग्नवर्ती अंचल में लघुचाप सक्रिय रही। यार प्रभाव में अगस्ट 24 तारिख प्रबल वर्षा घड़घड़ी बिजुली आसंता 24 घंटा 4 जिला ऑरेंज वार्निंग जारी होता जिलागुड़िक केन्दुझर मयूरभंज देवगढ़ सम्बलपुर। यही 4 जिले में अति प्रबल वर्षा सह बिजुली घड़घड़ी संभावना रही। तेणु सतर्क सूचना जारी करछि पाणीपाग विभाग। सेहीपरि 13 जिले में प्रबल वर्षा घड़घड़ी बिजुली हेबाकु थिबा जिलागुड़िक भद्रक बालेश्वर कोरापुट जाजपुर कटक ढेंकानाल अनुगुल सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ सोनपुर बलांगीर नुआपड़ा। आगकु मध्य पाणीपाग संबंधी समस्त प्रकार अपडेट खबर सर्वप्रथमे जानापी ओजीएन ओडिया चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन टी दबाई दियंतु।